ત્યાં સુધી નૂરનું પાણી તેના હાથમાં આવી શકતો નથી. પછી એનું કારણ બતાવ્યું. શા માટે? કે 20-30 કે 40 વર્ષ સુધી બંદી કરે અને મજબૂર થાય તો ચેતન બની જાય. દુનિયામાં માણસ કેમ જીવે છે અને દુનિયામાં રહીને નૂરમાં કેમ જીવે છે એ સમજવી જોઈએ. યાની ઇન્સાન દુનિયામાં રહેતા હૈ, એક ઇન્સાન દુનિયામાં રહેતા હૈ, એક ઇન્સાન દુનિયામાં રહેતા હૈ ઓર દુનિયા સે અલગ હૈ. દુનિયામાં રહેકર ભી નૂરમાં રહેતા હૈ, મગર જબ તક વો દુનિયામાં રહેતા હૈ તબ તક ઉસકો નૂર કા પાણી હાથમાં નહીં આતા. જો આદમી દુનિયામાં રહેતા હૈ ઓર ઉસકા જો દિલ હૈ મૌલા સે લગા હુઆ હૈ તો દુનિયામાં તો નહીં રહેતા. ઇસ તરહ સે પી સદરદીન, પી શમશ, મૌલાના રૂમી, નાસર કુશુ, સલમાન ફારુક, ઇનકી મિસાલ દી મૌલાના કે દુનિયામાં રહેતે થે ઉસકે બાવજૂદ ભી દુનિયા સે વો અલગ થે. યાની હમારે દિલ મેં સિર્ફ દુનિયા કી મોહબ્બત નિકલ જાવે તો હમ દુનિયામાં રહેતે હુએ ભી દુનિયામાં નહીં હોતે. દુનિયામાં ઇસીલીએ રહેતે હૈ કે હમારા ધ્યાન દુનિયા સે લગા હુઆ. દૂસરી ચીજ કે તુમ અપને રૂહ કો દેખને કી તજવીજ કરો. તજવીજ યાને તુમ મહેનત કરો તો અપને રૂહ કો આપ દેખ સકતે હો. તો મહેનત ક્યા હૈ? પહેલી ચીજ તો ઉસકે પાસ તત્પન ધર્મ હોના ચાહીએ. યે બખ્શીશ ઉસકો મિલ સકતી હૈ કે જિસકે પાસ નૂરાની ધર્મ. મૌલા ને ફરમાયા કે દૂસરે જીતને દીન હૈ વો રૂહાની નહીં હૈ, જિસ્માની. જિસ્માની ઓર રૂહાની દીન મેં કિતના બડા તફાવત હૈ ઉસકા તુમ ખ્યાલ કરો. હમારા દિન રૂહાની ઓર દૂસરે કે દિન જિસ્માની હૈ વો ક્યું? પહેલે તો હમારે દિન મેં ખુદ ખુદાવન આલમી મુર્તઝા અલી શાહ કરીમ આઝમના ખુદ આયે હૈ. જબ તક માલિક ના હો, માલિક કે બગર દીન કેસે સચ્ચા હો સકતા હૈ, હકીકત કેસે હો સકતી હૈ? દૂસરી ચીજ કે મૌલા હમકો જો ઇસમે આઝમ દેતે હૈ વો દૂસરે દીન મેં કિસી કે પાસ નહીં. દૂસરી ચીજ યે હૈ કે જો રૂહાની રસ્તા રૂહાની પિતા બતા સકતા હૈ તો દૂસરે કી કોઈ તાકત નહીં હૈ કે વો બતા સકે. ચોથી ચીજ યે હૈ કે હમારા જો મઝહબ હૈ વો નૂરાની. લેકિન હમ ઉસકો સમજને કી કોશિશ નહીં કરતે હૈ તો હમ જિસ્માની મેં ઝ્યાદા જાતે હૈ, યાને ઝાહરી ચીજો મેં હમ ઝ્યાદા ફંસે હુએ હૈ, ઇસીલીએ હમ રૂહાનિયત મેં ઉઠતે નહીં. ઓર મૌલા ને હમકો ઠપકા ભી દિયા કે ધર્મનો જે ફાયદો લેવાનો છે તે બાતું નથી, જાહેરનો કાંઈ કામનો નથી. તમને સગળું જાહેર નહીં, તુમકો જો નૂરાની બખ્શીશ મેં દેતા હું ઉસ પર તુમ્હારી નિગાહ નહીં. તુમકો સબ ઝાહરી ચીજે ચાહીએ. ઝાહરી મેં યે હૈ કે હમારી મુશ્કિલ આસાન હો, હમારી બીમારી દફે હો, હમકો તંદુરસ્તી મિલે, હમકો દુનિયામાં ખુશી મિલે, ઝ્યાદા પૈસા મિલે, હમ બહુ દુનિયામાં માલે તુજાર બન જાવે. એસી દુઆએ હમ મૌલા સે માંગતે હૈ. યાને ઇસકા મતલબ યે નહીં હૈ કે આપ નહીં માંગે, માંગે. લેકિન યે અગર મૌલા હમે દેવે ફિર ભી હમ અગર અપને રૂહ કે લીએ મહેનત નહીં કરે તો હમારા નજર જો હમારી હૈ વો ઝાહરી ચીજો પર.
दुनिया की हैसियत क्या है, रूहानियत के सामने दुनिया की हैसियत क्या है। जिस तरह एक कीड़ी और एक हाथी मिसाल है, दुनिया की जो मिसाल है वो कीड़ी जितनी है और दीन की मिसाल है वो हाथी जितनी है। हम कीड़ी जितने चीजों में, कीड़ी जैसी यानी जितनी कीड़ी है ऐसी चीज में हम खुश हो जाते हैं, और जो मौला बड़ी नवाजिश देना चाहते हैं बड़े में बड़ी चीज उस पर हम ध्यान नहीं देते। इसीलिए मौला ने फरमाया कि तमने सगुरु जाहिर जोही, तमे बातों पर निगाह पहुंचाड़ता नहीं। जाहिर से तो दुनिया ने लगती थी, तमें बच्चानी माफक दीन ने दूर करी, दुनिया साथे रमो छो। हमने सगुरु वर्षित कि तुम्हारा जो दिल है वो दुनिया में खेल रहा है और दुनिया को चाहता है, हमको नहीं चाहता। अगर तुम्हारा दिल मौला को चाहे तो तुमको दुनिया में इस जिंदगी में हकीकत का जो दीदार है, खुदावन ताला का जो नूरानी स्वरूप है वो तुमको तुम्हारे दिल में रोशन हो गए। यानी मौला जिस तरह मौला ने फरमाया कि अल्हम्दुलिल्लाह जाहिरी दीदार आज तक करी रहा है, तो मुर्तजा अली का दीदार जाहिरी ये भी खुश नसीब हो गए उसको मिले, लेकिन मौला फरमाते हैं कि ये जाहिरी है, ये भी जाहिर है। ये हकीकती दीदार थे ते तुम्हारा दिल में, तो हकीकती दीदार है वो तो तुम्हारे दिल में है। जाहिर में मौला फरमाते हैं कि तुम देख रहे हो, तुमको ऐसा लग रहा है कि शायद कुर्सी ऊपर बैठा है, हजारों आदमी आए हुए हैं और मौला का दीदार करते हैं और देखते हैं हाजिर इमाम जाहिर में कुर्सी में बैठे हैं, लेकिन हाजिर इमाम खुद फरमाते हैं कि तमने एम लागे थे कि हाजिर इमाम कुर्सी ऊपर बैठा थे, पर एम नहीं, जे हकीकती दीदार छे ते तमारा दिल में। अब ये इशारा रूहानियत की तरफ है, हम समझते नहीं है। दुनिया सारी देख रही है हाजिर इमाम कुर्सी पे बैठा है, हम भी देख रहे हैं, लेकिन मौला फरमाते हैं ऐसा नहीं है, ये तो तुम्हारी खाक की आंखें देख रही है, रूह की आंखें जो है वो आपकी बंद है। अगर रूह की आंखें खुल जाए तो आपको मौला कुर्सी पे बैठा हुआ नजर ना आए, लेकिन आपके दिल में नजर आए। तमे पोताना दिल मां पोताना रूह ने जुओ एटले मारा नूर ने, यानी मौला फरमाते हैं कि मैं खुदावन ताला हूं, मैं नूर हूं, इसका सबूत कहां है, मैं नूर हूं इसका सबूत कहां है, इसका सबूत तुम्हारे दिल में। अगर तुम अपने दिल में पाकाई से अपने आप को पाक रखोगे तो तुम देखोगे कि मैं तुम्हारे दिल में बैठा हूं। पहले गत है यानी पहले जमात खाना है, जाहिरी में हमको जमात खाने में पहले जाना चाहिए, दुआ पढ़नी चाहिए, दसम देनी चाहिए, इबादत करनी चाहिए, ये हमेशा हमको जाना चाहिए। लेकिन सारी जिंदगी हम जमात खाने में जाते रहेंगे, हकीकत का जो जमात खाना है उसमें कभी जाएंगे, यानी गत में हम जाते हैं, घट में हम कभी जाएंगे। फिर शमश माहौल ने फरमाया कि हकीकी जो जमात खाना है वो तो दिल है, मोमन नो दिल छे ते खुदावन ताला नो घर छे, जमात खानू भी मौला नो घर छे, मौला का घर है ना। लेकिन मौला फरमाते हैं कि मोमिन का दिल है वो भी खुदावन ताला का घर है। मोमिन ना दिल ने खूबी ये भी छे कि हम एना दिल में रही,
तो वो जमात खाने में आता है, तो जमात खाने में आता है तो जमात खाने से फिर अपने अंदर दिल में जाता है तो उसको दीदार हो। जिस तरह दीदार जाहिर में जमात खाने में हो और हम बाहर खड़े हुए तो हमको दीदार नहीं मिले। दीदार करना तो जमात खाने के अंदर जाओ ना तो आपको दीदार मिलेगा। इस तरह जमात खाने में आप आए और हकीकी दीदार जो है वो आपके दिल में है, तो दिल में हम जाएंगे तो हमको दीदार होगा। तो दिल में कैसे जाएंगे जब तक दुनिया भरी हुई है दिल में? जमात खाने में बैठते हैं फिर भी दुनिया आती है, ये ख्याल वो ख्याल ये ख्याल वो ख्याल। यानी एक ध्यान से हम बैठ नहीं सकते हैं जो हम अंदर जाएं। तो एक ध्यान से जब हम बैठेंगे तो हम जाएंगे ना। तो इसके लिए मौला ने फरमाया कि हकीकती दीदार है वो तुम्हारे दिल में। अगर ये हकीकत नहीं खुलती है हमारे अंदर की, तब तक हमको धर्म का फायदा मिलता है। जितनी हमारी धर्म क्रिया वगैरह इसका फायदा मिलता है, लेकिन रूह जो है वो छूटता नहीं। शरीयत हक करी जानिए तो तू रख करी कर पाए। जो जाहिरी क्रिया आप बराबर करेंगे सच्चे ईमान से तो आपको तरीकत जल्दी मिलेगी। जल्दी मिलेगी तो मतलब कि जमात खाने में जाने के लिए आपको तलब होगी और जमात खाने में आएंगे तस्बीह निकालेंगे दुआ पढ़ेंगे तो आपको उसमें से लिज्जत आएगी मिठास आएगी कुदरती। और ये तरीकत मिली है तो आपको उसमें ऐसा मजा आएगा कि आप कहेंगे कि मैं जमात खाने में बैठा रहा हूं। दुआ दो 15 मिनट में पड़ जाती है, ज्यादा ज्यादा आधा घंटा। जिसके पास सिर्फ शरीयत है तरीकत नहीं है वो यही बोलेगा जल्दी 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 दुआ पड़ जाए, जल्दी जल्दी काम जमा कर खत्म हो जाए मैं निकल जाऊं। कभी दुआ कराया नहीं कराया, बैठा नहीं बैठा, उसका ध्यान सब बाहर। जमात खाने में आया उसके बाद भी तुम बाहर हो, तुम जमात खाने में तो नहीं हो, तुम्हारा दिल तो सब जगह पे फैला हुआ है, बिजनेस में, घर में, दुकान में, माँ बाप में, बच्चों में, इधर उधर ये घूमता है कई जगह पे, तुम्हारा ध्यान भी सुने तो तुम जमात खाने में आए हो तो तुम्हारी ये हड्डियां गोश्त और चमड़ी आई गंदगी आई, तुम्हारा दिल जो है वो कहीं और है। तो जहां दिल की हाजिरी है वहां तुम हो, तुम्हारे दिल की हाजिरी अगर यहां है तो तुम हो, नहीं तो तुम बाहर। तो मौला फरमाते हैं कि नथी जोतू तमारू माल, नथी जोती तमारी जान, फकत तमारो दिल मांगू छे। दिल तो हमने दे दिया दुनिया में, दिल तो किसी को गाड़े पे दे दिया वो वहीं जाता पड़ा है, और ये हमारी हड्डियां चमड़ियां और ये हमारा जो जिस्म है ये जाता है। मौला फरमा इसको मैं क्या करूं, हड्डियां और गोश्त और चमड़ियां जो है ये तो तुम्हारे जिस्मानी लेन देन है उनको दो। यानी जिस्म से तुम काम करते हो, अपने बच्चों की परवरिश करते हो, ये दुनिया के लिए है, इसका जो लेन देन है कर्जा है, जहां हमको जन्म मिलता है वहां पर हमारा लेन देन होता है। इस तरह मौला ने फरमाया कि इंसान जारे जन्मे से त्यारथी कर्ज लेने आवे छे, हजारों तरह का कर्ज तमारा माटे छे, अने तमे खुदावन ताला पासे कबूल थया छो माटे तमे तमारो कर्ज अदा करो। अभी आप सोचेंगे कि बच्चा पैदा हुआ, मौला ने एक बच्चा दिया, अभी तो मासूम है, इसने क्या कर्म किया, क्या लेन देन किया, कौन सा उसका कर्जा है इसमें? तो चलो हम बड़े हो गए,
क्योंकि इधर झूठ बोलते हैं, किसी का लेते हैं, किसी का देते हैं, किसी का नहीं देते हैं, किसी से नहीं लेते हैं, चलो एक दूसरे का लेन देन है। लेकिन इस मासूम बच्चे ने क्या लेन देन किया? लेकिन हकीकत की आंख हो गए तो हमको पता चले कि क्या लेन देन। मौला फरमाते हैं कि तुम्हारे ऊपर बहुत कर्जा है तुम्हारे रूह के ऊपर, और तुम जिस घर में पैदा हुए हो वहां का लेन देन है। पहले तो माँ के पेट में 9 महीना रहता है, माँ का इतना उसका ऊपर कर्जा है कि वो उसकी जो तकलीफ बर्दाश्त करती है, फिर उसको बड़ा करती है, खिलाती है, पिलाती है, ये सब माँ बाप का लेन देन है। फिर बच्चा जब बड़ा होता है और माँ बाप का उसके ऊपर फिर लेन होगा तो वो देगा, नहीं तो बड़ा होगा तो माँ बाप को बहुत से बच्चे हैं बड़े हो जाते हैं कुछ भी नहीं देते, सारी जिंदगी जो है माँ बाप को तकलीफ देते हैं, और जब कमाते हैं तो अपना घर भरते हैं, अपने बच्चों को पालते हैं। माँ बाप बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि बड़े होकर माँ बाप को सब कुछ देते हैं, माँ बाप के हुक्म के बगैर हिलते नहीं। मसलन एक घर में 4 बच्चे हैं तो 2 बच्चे ऐसे हैं कि माँ बाप को पूछते नहीं हैं, 2 बच्चे ऐसे हैं कि माँ बाप के कहने पे चलते हैं। तो ये क्यों? माँ बाप का वो खाली देना था, उस पर लेन नहीं थी, और उनका लेन देन दोनों था तो वो दे रहा है। 2 लड़कियां हैं, एक लड़की जो है माँ के कहने से सब काम करती है, दूसरी लड़की माँ को माँ बोलते ये करो तो वो उल्टा करती है। तो ये क्यों? जितना हमारा कर्जा होगा वो हमको सताएगा, हमारा कर्जा खत्म होगा उसका देन होगा तो वो देगा। तो गिनान नहीं होता है तो वो 2 बच्चे जो है अच्छे हैं उसकी तारीफ करते हैं उसकी है, और उस पर गुस्सा करते हैं, उसको खराब बोलते हैं, उसको खराब लफ्ज माँ बोलती है कि तुम ऐसा है, तुम ऐसा है, तुम मर गया होता तो अच्छा था, पैदा नहीं होता तो अच्छा था, लेकिन अगर इल्म हो जावे तो माँ गुस्सा नहीं करती, नहीं ये मेरा कर्जा है, आपसे मैं 500 रुपये लिया हूँ, मेरी फर्ज है कि आप मांगे इससे पहले मैं आपको दे दूँ, और मैं नहीं दूं और आप जब लेने के लिए आए तो मैं गुस्सा करूं और फिर दूं तो ये दूसरा कर्म हो गया। कर्म की जो लेन देन है उसी तरह से चलता है, सारो तरे न करज छे अने तमे खुदावन ताला पासे कबूल थया छे माटे तमारो करज अदा। इसीलिए हमारा रूहानी धर्म है, दूसरे कौम वालों के पास ये बातों का इल्म भी नहीं, समझ नहीं। हजारों कीमती हीरा पड़ा हुए, मौला फरमाते हैं तुम्हारा मजहब ना मुकाबला में एक वार बराबर नहीं, हजारों कीमती हीरा पड़ा हुए अने अमूल्य कीमत ना हो तुम्हारा मजहब ना मुकाबला में एक वार बराबर नहीं। ये कैसे आप समझेंगे? इलम होगा तो समझेंगे, तो इस्माइली होते हुए भी पता नहीं। मौला ने फरमाया कि तमारा मां घना खड़ा एवं इस्माइली से अपना दीन में से जिन्हें पोताना दीन नहीं कहीं खबर, फरमान ध्यान में नहीं लिए कि मूर्ख नादान, नादान दीन नो दुश्मन छे। तो जो फरमान ध्यान में नहीं लेता है वो नादान है, और नादान है वो दीन का दुश्मन है। ऐसे उसको कोई मना नहीं करेगा जमात खाने में आने की, जाने की, लेकिन हकीकत जो है उसके पास नहीं है। इसीलिए मौला ने फरमाया कि जब तक इंसान दुनिया में जीता है, यानी उसका लगाव दुनिया से है, बच्चों से है, माँ बाप से है, दुनिया से है, सब चीजें और मौला से नहीं है, तो अपने वो रूह को नहीं देख सकते।
लेकिन वो कर्जे का लेन देन समझ गया कि भाई इससे इतना लेना है, इससे इतना लेना है। दूध रोटी वाला आया, महीने में 15-20-30 रुपए जो हुआ आप हिसाब करके उसको देंगे, उसका 25-30 रुपया होता है 30 रुपया, और उसको आप 100 की नोट देंगे, तेरा जितना निकलता है उतना ले जाए। 200 वाला आएगा उसको 200 देंगे, 50 वाला आएगा उसको 50 देंगे, 2 रुपये वाला आएगा उसको 2 रुपया देंगे। इस तरह अगर इल्म नहीं है तो जिसको 100 देना है उसको कुछ नहीं देते हैं, और जिसको 50 देना है उसको 500 देते हैं। इल्म नहीं, इसीलिए मौलाना को मैं हजारों तरह ना तुम्हारा ऊपर कर्ज छे माटे तमारू कर्ज अदा करो। ये तो छोटे कर्जे की बात, फिर दूसरे कर्जे की मौला ने बात। इमाम अकले कुल छे, इमाम का जो फरमान है उसमें इतना राज छुपा हुआ है कि सारी हकीकत उसके अंदर है। तो दूसरा कर्जा कौन सा है? तो मौला ने फरमाया ये तो छोटा है, तमारा माथे मोटू कर्ज ए छे कि तमे पाक अने साफ थाओ। ये बड़ा कर्जा तो ये है कि तुम पाक और साफ थाओ, जिसका जितना लेन देन होगा और उसको आगे से दे देंगे, गुस्सा नहीं करेंगे, क्रोध नहीं करेंगे, हसद नहीं करेंगे, निंदा नहीं करेंगे, खराब लाइन पे नहीं चलेंगे, तो कर्जा साफ होते जाएगा, उल्टा चलेंगे तो और कर्जा बढ़ेगा। जब ये छोटा कर्जा समझ में आए तो बड़ा कर्जा ये है कि तुम पाक और साफ था। पाक और साफ कैसे हो गए? यानी दुनिया का कर्जा कीड़ी जितना है और रूह का कर्जा हाथी जितना। हाथी को हाथी जितना खुराक चाहिए, कीड़ी को कीड़ी जितना है। तो दुनिया तो एक कीड़ी की मिसाल है, ये छोटा कर्जा है। बड़ा कर्जा तो रूह का है, तो रूह को क्या चाहिए? तो शाकरी महाजन माम ने फरमाया कि आत्मा माटे बंदगी, आत्मा ने रूहानी खुराक की जरूर छे। इंसान में बे चीजों से, एक शरीर अने बीजो आत्मा। आत्मा माटे बंदगी, तो जिस्म के लिए, दुनिया के कर्जे के लिए, दुनिया के लिए इंसान कितना दौड़ता है और कितनी मेहनत करता है और कितना अदा करता है। तो रूह के लिए इंसान को दो हिस्सों में तकसीम किया मौला, एक शरीर और बीजो आत्मा। जिस तरह रूह जिस्म को भूख लगती है हम खाना खाते हैं, प्यास लगती है हम पानी पीते हैं, कपड़े अच्छे पहनते हैं, अच्छे घर में रहते हैं, इस तरह रूह को भी खाना चाहिए, रूह को भी खुराक चाहिए, रूह को भी पानी चाहिए और रूह को भी अच्छा मकान चाहिए। तो इल्म नहीं है तो आदमी कभी सोचता नहीं है कि रूह के लिए क्या करूं। रूह का खाना इबादत है और रूह का जो पानी है ये नूरानी इलम है। जब वो पीता है तो जिंदा होता है, नहीं पीता है तो मरा। सृजन सार तो जाकर सी, जिक्रूं लेकर दिल में। मौला तेरे को तभी मिलेगा तुम्हारे दिल में, और तुम्हारी आवाज को वो सुनेगा और तुमको जवाब देगा। कैसे? ये मौला ने फरमाया कि जारे तमे मने याद करो छो त्यारे ज तेज वक्ते अमो तमो ने याद करो। तुम्हारा पुकारना उसके साथ मेरा जवाब देना। जारे तमे मने याद करो छो त्यारे ज तेज वक्ते
અમું તો હું યાદ કરી નહીં, પણ જાહેરમાં તમને તમે આ બાબત સમજતા નથી. એક છેડે મુર્શિદ છે અને બીજે છેડે મોમન છે. તમારો જે તાલુકા મોલાનપુર એસા હૈ કે ટેલિગ્રાફ ઓર ટેલિફોન જૈસા, એક છેડે મુર્શિદ અને દૂસરે છેડે મોમન. તો યે જબ રૂહ કે કર્જે કી બાત, જબ રૂહ કા કર્જા સમજે તો રૂહ કે લિયે બંદગી કરે, આત્મા માટે બંદગી, આત્માને રોવાની ખોરાકની જરૂર છે. તો રૂહ કો રહેને કે લિયે કોણ સા મકાન ચાહીએ, જિસ તરહ હમ અચ્છા મકાન દેખ કે રહેતે હૈ, હવા વાલા, ઉજાસ વાલા, ઓર ઉસકા ઇસ્ટ વેસ્ટ સબ અચ્છા દેખતે હૈ, સબ તરહ સે હમકો ફાયદા મિલે. અગર એક એસી ગંદી જગા હોય, કોટરી હોય, જ્યાં ખિડકી ભી નહીં હોવે, અંધેરા અંધેરા હોય, તો હમ પસંદ કરેંગે ઉસકો, લેકિન એસે ઘર મેં ક્યાં રહેંગે. ઇસી તરહ મૌલા ફરમાતે હૈ કે હમારા તમારો રૂહ બદનમાં છે તે કેદખાનામાં છે, અને એસી જગા પે હમારા રૂહ હૈ કે જો જિસ તરહ એક કેદખાના હોય, ઉસમેં કોઈ બાત કી જો હૈ સુખાપતિ નહીં હોતી, સુખ નહીં મિલતી. તો રૂહ કા કેદખાના ઓર રૂહ કા અચ્છા ઘર એ હમારે જિસ્મ હૈ. અગર દિલ મેં સે દુનિયા નિકલ જાવે તો મોમન કા દિલ જો પાક હોતા હૈ, તો ઉસમેં મૌલાને ફરમાયા કે મોમન ના દિલ ની ખૂબી એવી છે કે હમ એના દિલમાં રહી છે. દિલ મેં જગા હોવે તો દિલ મેં દુનિયા, જબ જમાતખાને મેં જાતે તો દુનિયા ઇતની ભરી હુઈ હૈ કે સબ દુનિયા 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 નજર આતી હૈ. ઇલમ સે ઉસકો પતા ચલેગા, જબ ફરમાન પડેગા તભી ઉસકો પતા ચલેગા. એક રૂહાની રાત ધ્યાન સે પઢ લેવે, ધ્યાન સે કે પહેલે મોમેન્ટ કેસા હોતા હૈ, અપને આપ કો ચેક કરતા રહેવે, એક એક પેરેગ્રાફ પડતા રહે ઓર ચેક કરતા રહે, ઉસમેં ઉસકો પતા ચલેગા કે મેરી યહાં યહાં મિસ્ટેક હૈ. ઉસકે બાદ ઉસમેં રૂહ મૌલાને બતાયા કે રૂહ ક્યા હૈ, 150 પેરેગ્રાફ રૂહ કે હૈ. રૂહ ક્યા હૈ, રૂહ કા રંગ કેસા હૈ, રૂહ કી ખૂબસૂરતી ક્યા હૈ, ઓર રૂહ કા ગિનમ ક્યા હૈ. સબ ચીજ ઉસમેં મૌલાને બતાઈ. અને પીર સદરુદ્દીન મહાબાબને ફરમાયા કે રૂહ કી જો બાત અગર આપ મેરે સે પૂછો તો મેં સમજાઉં. રૂહ કો ઇતના ઇલમ આયા ઓર ઇતની ઉસકો ગિનાન સમજ હૈ કે લાખો કરોડો બરસો કી બાત હમારા રૂહ હમકો સમજાતા હૈ. 20 કરોડ સાલ કી બાતે પીર સદરુદ્દીન મહાબાબને ગિનાન મેં સમજાઈ. 20 કરોડ સાલ યાને 500,000, 2,000, લાખ, 2 લાખ નહીં, 20 કરોડ સાલ કી બાતે સમજાઈ. કેસે સમજાઈ પીર સદરુદ્દીન કો, યે કેસે પતા ચલા. તો પીર સદરુદ્દીન મહાબાબ ફરમાતે હૈ કે આત્મારામ તમે બડા ગિના, યાને રૂહ જો હૈ નૂર કા કતરા હૈ, એક અંશ હૈ આત્મા રામ, યાને નૂર કા એક કતરા, તમે બડા ગિના. તારીગત કેણી ન જાન, વાજેરે નાથ શબદ માં ખેલે, તેની સુરતી ગગન માં બેલાણ. બંદગી તો બંદગી મેં સમજતા હતા, મેં જમાખાને નહાતા હું, મેં દુઆ પડતા હું, મેં બંદગી કરતા હું, લેકિન યે મુજે પતા નહીં કે રૂહ કેસી બંદગી કરતા, ઓર કિતના કિતના ઉસમેં પાવર હૈ. મેં તો સિર્ફ બેઠ જાતા હું, બંદગી તો વોહી કરતા. વાવ વોહી હૈ ઓર ન દૂજા કોઈ,
सीएफ में न रह सकते, वाव वो ही है कि जो बंदी करने वाला है वो ही कराने वाला है, जिसको देखना है वो ही देख रहा है, वाव वो ही है और न दूसरा कोई, आपे शायद आपे पूजे, बंदगी भी ये करता है मालिक भी ये, दूसरा कोई नहीं उसमें, उधर न मुखी है न कामड़िया है न कोई, सिर्फ खुद ही इबादत करता है, खुद ही देखते है इन्हें जोवानू से ते जोनार से, ते जोनार से इन्हें जोवानू से, इन्हें एक ही चीज हक तू पाक शमश मावाब, जब इस मस्ती में आए, जब रूहानियत की जो उनको मेरास हुई, तब खुद को जो है निकाल दिया, यानी खुद भेज नहीं कि या मौला हक तू पाक तू बादशाह मेहरबान दी या अली तू ही टेव पाया ते नहीं पाया, सृजनहार या अली तू ही। अब ये जो बोलने वाला है वो ही बोल रहा है, जो देखने वाला है वो ही देख रहा है, हक तू पाक तू बादशाह मेहरबान भी तू ही तू, रब तू रहमान तू अवल आखर काजी तू ही, ते उपाया ते ने पाया सृजनहार या अली तू ही, जल थल मूल मंडलहार राम, जल याने पानी, थल याने जमीन, मूल मंडल आसमान में जितनी चीजें हैं और आसमान वगैरह, जल थल मूल मंडल हारणा याली हुक्म तेरा याली तू, पानी भी तेरा फरमान बरदार, जमीन भी तेरी फरमान बरदार है, जितनी चीजें तारे वगैरह सब चीज जो है तेरे हुक्म से खड़े हैं, खाली पानी को मौला हुक्म करे तो दुनिया सारी पानी पानी हो जाए, जड़ पड़ले हो जाए, सुखी सुखी जमीन खत्म हो, लेकिन मौला का फरमान बदला हर चीज मौला के फरमान, जमीन भी जो है वो अदर है, इसके नीचे कोई टेका नहीं, इस तरह आसमान के ऊपर नहीं है तो जमीन के नीचे भी कोई नहीं, ये मौला से हुक्म से खड़ी है, जल थल मूड मंडन हारणा जितनी भी चीजें हैं दूसरी सब फरमान बरदार, और इंसान जो है वो फरमान के ऊपर ख्याल नहीं करता, तेरी दोस्ती में बोलिया फिर शमश मैं बंदा तेरा या अली तुम, ये कैसे हुआ, मौला ने पीर सदर दिन माँ बाप के लिए फरमाया कि पीर सदर दिन तुम्हारा जेवो मानस हतो, तेने पर आंख ने कान तुम्हारा जेवा जाता तेमा कहीं फर्क नहीं आता, कोई पण खोजो हसे ते कैसे कि पीर सदर दिन ने खोजा बना, खूबी उसमें क्या थी, बुद्धिवान दाना साचो अने बातुन मसा, यानी इसके दिल में दुनिया निकल गई, बुद्धिवान दाना साचो अने बातुन मसा, इस तरह रूहानी रोशनी में क्या चीज है मौला ने फरमाई कि होशियार, जब रूहानी इल्म आप सीखते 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 होशियार रहेंगे, होशियार अकलवान इल्मी अने हिम्मतवान, हम ये समझते हैं ये फरमान हमने पढ़ लिया सुन लिया, लेकिन पढ़ने में समझने में उसमें देर लगती, जब एक चीज आपके दिल में जाएगी उसके बाद उसमें से हकीकत निकलेगी, मारा फरमान तुम्हारा दिल मां रोक से, अब दिल किसका है, दिल तो मौला ने फरमाया कि खुदा अल्लाह का घर है, मोमनो दिल छे ते खुदा अल्लाह नो घर छे, फिर फरमान के लिए भी मौला फरमाते हैं कि ये दिल में जाना चाहिए, फरमान भी नूर है मौला भी नूर है,
મારા ફરમાન તમારા દિલમાં રોપજો, જેમ જમીનમાં બીજ વાવવામાં આવે છે તેમ તમારા દિલમાં મારા ફરમાન રોપજો. ફરમાન માનો તો તેરા ટરે, અને પીરશા કહેતા ઉતરીએ પાર. તમે સતી લોક શ્રેવજો, અમરગઢ પામો આખો. ફરમાન માનો તો તેરા ખતમ હો. फिर सदरुद्दीन माँ बाप ने गिरवा वाली में फरमाया कि हम जो दुनिया में आते हैं जाते हैं, एक दूसरे के लेन देन के इतने कर्जे हैं, और उसके सारे पिछले अगले कर्म की हमारी ये दिमाग है, ये बुद्धि जो है उसकी बनी हुई है. अगर हम अपने मर्जी से या अपनी अकल से चलेंगे तो कभी भी मौला के नूर में वासल नहीं हो सकते. अगर आपको दुनिया से आजाद होना है और हकीकी सुख में जाना है, जो सच्चा सुख है, जहां हकीकत हकीकत है, जिसके लिए आदमी बादशाही दे देवे, दुनिया दे देवे, जान दे देवे, वो भी थोड़ी है. ऐसी हजारों बादशाहियां दे देवे, हजारों करोड़ों सर भी दे देवे, तो भी नहीं मिले. ऐसी मौला हकीकत हमारे लिए दीन के अंदर मौला ने रखी है कि तुम छूट जाओ और आजाद हो जाओ. तो तुम अपनी अक्ल से चलोगे तो कभी भी नहीं पहुंचोगे, लेकिन जब मौला के फरमान पर चलोगे यानी मौला की बुद्धि पे चलोगे तो तुम्हारी जो ये अक्ल है ये स्टॉप हो जाएगी और तुम्हारा रास्ता साफ हो जाएगा. कोई भी इंसान जब तक नूर के अंदर जन्म नहीं मिलता यानी सत्तम में जन्म नहीं मिलता है, तब तक वो छूट नहीं सकता. दुनिया में बहुत मजहब है, इसके लिए मौला ने फरमाया कि शरीयती, नसारा, यहूदी वगैरह, हिंदू वगैरह, सूफी नती यानी सूफी मीन्स तरीकत, उनके पास तरीकत भी नहीं है. रूहानियत हकीकत और मार्फत तो अलग चीज है, उनके पास हकीकत भी नहीं. तो ये हकीकत जो है वो सतपंथ में है, और सतपंथ में उसको मिलेगी जो इलम पर उसका ध्यान होगा. ज्ञान ध्यान माए सर्व सूझ पाई, कि ज्ञान के अंदर सब चीज है. मर्तबा इलम के राह सब हुनर ऊपर है. इलम से तो रब पहचाना जिन्हें अपना दिल जाना. इलम अगर है आपके पास, वो भी इलम ऐसा नहीं है कि जिस तरह अखबार न्यूज़पेपर पढ़ी जा चुके भी तुम्हारा फरमान वाची जसो तो तब उन्हें कायम पर फायदा नहीं, उन्हें कुछ भी फायदा नहीं मिले. लेकिन जिस तरह जमीन में बीज डालते हैं, इस तरह आप अपने दिल में फरमान को बोएंगे तो फल होगा. रूहानी राज और रूहानी रोशनी अगर ध्यान से आप पढ़ें तो पहले इसकी जाहिरी आपको रोशनी मिलेगी, जाहिरी. इसके बाद अंदर की रोशनी मिलेगी, बातिन. इसके बाद इसकी और भी हकीकत आपके अंदर आएगी, और फिर जब हकीकत की हकीकत खुलेगी तो आप कैसा लगेगा कि मौला का नूरानी स्वरूप जो है वो तो इलम. मौला का नूरानी जो स्वरूप है वो इलम. तो यहां मौला ने फिर फरमाया कि मोटू करज एकदम पाक अने साफ था. तो बड़ा करदा तो यही है, तो बैतुल ख्याल में हम कितने आते हैं और कितने बंदगी करने वाले हैं. बैतुल ख्याल के काम में हम दाखिल होते हैं, मौला से इसमें आजम लेते हैं, लेकिन बैतुल ख्याल में जमात करने में आप जाहिर में देखो तो कितनी हाजिरी है. तो ज्यादा कर्जा रूह का है या जिस्म का है? जिस्म के लिए इंसान सुबह में जाता है, रात तक मेहनत करता है, और रूह के लिए एक घंटा भी नहीं उठ सकता.
जब तक रूह का कर्जा, बड़ा कर्जा जो है वो ये है, और इससे जो है रूह को ताकत मिलती है, यानी इबादत अगर उसके अंदर आई तो उसको ताकत मिलती है, इससे वो जो है दुनिया से छूटता है, आस्ते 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 उसका अंदर से दिल दुनिया से हटता जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि वो दुनिया छोड़ देता है, या ये भी नहीं है कि भाई अपने बच्चों को, घर को, माँ बाप को, दुनिया को, बिजनेस को छोड़ देता है या पढ़ने को छोड़ देता है, ऐसी कोई बात नहीं है। वो अपनी जगह पे चलती है, ये अपनी जगह पे चलती है। जिस पर एक आदमी चलता है तो आंख से देखता है, अगर कोई काम है तो हाथ से करता है, पांव से चलता है, आंख से देखता है, हाथ से कोई काम करता है, पांव से चलता है, लेकिन उसका दिल क्या करता है? तो दिल भी अगर दुनिया में खेलता रहेगा तो दुनिया जो है उसको दुनिया डुबाए। दुनिया सब दूल है, दुनिया का मालोगाल ये भी है दूल। इस दूल को तो सोना रूपा देखे, तेरे देखने में पड़ी है। उन्होंने फरमाया कि ये कला में मौला ने फरमाया कि तुम्हारी जो भूल है ना वो इतनी है, जो मिट्टी है उसको तुम सोना देखते हो और सोना समझते हो, और जो सोना और हीरा है उसको तुम देखते भी नहीं। सोना और हीरा है उसको तुम नहीं देखते। तो यहाँ फरमान में अभी हकीकत के फरमान पड़ा, उसमें एक फरमान ये आया कि जे सोनू हसे तेनी सोना जेवी कीमत हसे, जे चांदी हसे तेनी चांदी जेवी कीमत हसे, लोडू हसे तेनी लोडा जेवी कीमत हसे, और जे पत्थरों हसे तेनी शू कीमत हसे, पत्थरे की क्या कीमत है। हमने ओड़कवा वाला जेनी एक रत्ती नी कीमत, एक रत्ती नी कीमत सो गणी थसे। हमने ओड़कवा वाला जिन्हें एक रती नी कीमत सो गणी थे। मौला को पहचानने वाले की जो एक सांस है वो भी सो गुना कीमती रखती है, अमूल्य कीमत की है। जो सोना है वो सोने जितनी कीमत, तो ये मौला को पहचानने की जो कीमत है वो किस तरह हो गई। ये मर्तबा इलम के रहा सब हुनर ऊपर है आला, क्यों? इलम से तो रब पहचाना। अगर खुदावन ताला को आपको देखना है, मुर्तजा अली को, तो आप इलम में देखें। इलम से तो रब पहचाना जिन्हें अपना दिल उजाले, और हुनर कमाई सफर ना हो। अगर दुनिया में हिंदू लोग क्या ये लोग इबादत करते हैं और इतनी ताकत उनमें आती है कि वो जो जबान उसकी जो बोले वो हो सकता है, वो बोले सोना बन जाओ तो सोना बन जाए, हीरा बन जाओ तो हीरा बन जाए, लेकिन हकीकत को यानी खुदा के पहचानने की बात है वो वहां नहीं। सोना बनाया तो भी मिट्टी दुनिया बनाया, हीरा बनाया तो भी मिट्टी में से बनाया, इस दुनिया की रूह का क्या ताल्लुक है? दुनिया सब दूल है। अगर रूहानियत के इलम से देखो तो मौला फरमाते कि ये सोना चांदी हीरा ये सब दूल, दुनिया सब दूल है, दुनिया का मालोगाल ये भी है दूल। इस दूल को तू सोना रूपा देखे, तेरे देखने में पड़ी है। यानी कोई आदमी दबान की ताकत में रुक जाता, फायदा जरूर मिलता है उसको जो मेहनत करता है, लेकिन हकीकत बहुत दूर है। हकीकत बहुत दूर है, हकीकत ही जो है इस चीजों में नहीं जाता है तो उसकी इबादत जो है यहीं खत्म हो जाती है। हकीकत की जो निगाह है वो अलग। तो सोना चांदी पीर सगर दिन माँ बाप में इतनी ताकत थी
कि एक सेकंड में अगर ये ख्याल करे कि एक सारा छोटा सा गांव है ये हीरे का बन जाए तो एक सेकंड में बन जाए। क्यों मौला ने पीर सदर दिन की इतनी तारीफ की कि पीर सदर दिन बुद्धिवान दाना साचो ने बातुन मा साथ तो पीर सदर दिन एकलो जतो हतो त्यारे पण समझतो हतो कि खुदा मारी साथे मेरे साथ है मेरे पास है मेरे अंदर है। तो अगर खुदा उसके पास है खुदा उसके अंदर है तो पीर सदर दिन में इतनी ताकत थी कि पहाड़ों को पहाड़ जितना है सबको हीरे का सोने का बना के मौला के कदमों में रखते हैं। या मौला मैंने हीरा और सोना बनाया इससे मौला राजी होगा। अपने आत्मा को पूछते हैं जिससे मौला राजी होगा तो आत्मा की आवाज है वो रोहानी इलम है कि नथी जोती तमारू माल नथी जोती तमारी जान फकत तमारो दिल मां दिल तो वेचाई गयु दिल तो देवाई गयु आज का ने चमड़े छे इस सदर दिन ने दिल दिया दिल दिया तेने सर्वे कुछ दिया मोटा मा मोटी रूहानियत छे आमा छे शमश मा वापस दिल दिया तेने सर्वे सर्वे कुछ दिया एनी निशानी शू तमे दिल आप्यो छे तो जे ज्ञान नी कड़ियो छे एमां सवाल ने जवाब भी छे। दिल दिया तेने सर्वे कुछ दिया अने अहो निस जागो मारा वीर यानी इसके अंदर रात और दिन जो अंदर है उसका दिल जागता रहता है और मौला के इश्क में मौला को पुकारता रहता है मौला से प्रेम करता है मौला उसको याद करता है वो मौला को याद करता है। अहो निस जागो मारा वीर अहो निस यानी 24 घंटा करोड़ 33 सू जाई मिलो एम बोलिया शमशान